दोस्तों, खांसी को मामूली समझना कभी कभी आपके लिए बड़ी भूल साबित हो सकती है। मौसम बदलने से सर्दी खांसी जैसी समस्या आम होती है, लेकिन 3 हफ्ते से ज्यादा लंबे समय तक चलने वाली खांसी किसी गंभीर बीमारी का भी संकेत हो सकती है, जैसे कि अस्थमा, फेफड़े या सांस की नली में इन्फेक्शन। फेफड़े के कैंसर कई बार पेट में बनने वाला एसिड सांस के जरिए फेफड़ों तक पहुंच जाता है। ऐसे में खांसी के साथ सीने में जलन जैसी समस्या आने लगती है, जिसे गैस्ट्रो इसोफेगस रिफ्लेक्स डिजीज कहा जाता है। स्मोकिंग करने वालों में खांसी की समस्या कॉमन होती है, लेकिन वह इसे नजरअंदाज करते हैं। ये किसी बड़ी बीमारी का शुरुआती संकेत भी हो सकता है। लंबी खांसी के लिए आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना बेहद जरूरी है। दोस्तों, इसी तरह की और हेल्थ से जुड़ी वीडियोस को देखने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को जरूर दबाएं।